স্বাস্থ্য নিয়ে কোনো না কোনো সমস্যা নেই, এরকম লোক খুঁজে পাওয়া খুব মুশকিল। কারোর হয়তো সামনের দিকে একটু পেটটা বা যেটাকে কথ্য ভাষায় বলে ভুঁড়ি সেইটা এগিয়ে আসছে, কারোর হাঁটতে গেলে পায়ে ব্যথা হয়, আরও নানান রকমের সমস্যা, যার মধ্যে বেশ কিছু খুব কমন সমস্যা, এবং এই কমন সমস্যাগুলো কিন্তু ক্রমশ বাড়ছে। অনেকে মনে করেন এগুলো সব লাইফস্টাইলের ব্যাপার, আমাদের লাইফস্টাইল যত বদলাচ্ছে তত এই ধরনের রোগ বলুন বা লাইফস্টাইল ডিজিজ বলুন বা যাই বলুন এগুলো বাড়ছে আর কি। তো এমন একজন আছেন এগুলোর জন্য আপনারা ডাক্তারের কাছে যেতে পারেন, বা নানান ধরনের অর্গানাইজড ইনস্টিটিউশন যেগুলো বলে, প্রাতিষ্ঠানিক অনেক জায়গা আছে যেখানে গেলে আপনারা এই সংক্রান্ত সাহায্য পেতে পারেন, হেল্প পেতে পারেন। কিন্তু আমরা এমন একজনের সন্ধান পেলাম যিনি, যার কাজের পরিধিটা, তার আগে বলি পড়াশোনার পরিধিটাও সম্পূর্ণ আলাদা। তিনি আইআইটি, যেটা ইন্ডিয়ান ইনস্টিটিউট অফ টেকনোলজি কানপুর, সেখান থেকে একেবারে সম্পূর্ণ ভিন্ন বিষয় নিয়ে পড়াশোনা করেছেন। তারপরে কাজের পরিধিটাও সম্পূর্ণ ভিন্ন। উনি একটি ইনস্যুরটেক কোম্পানি, যারা ইন্স্যুরেন্সের যেটা টেকনোলজি পার্ট সেই নিয়ে কাজ করে, কভারস্ট্যাক, তার সিটিও মানে চিফ টেকনোলজি অফিসার। এমনিতে কিন্তু ভাবতে গেলে যে উনি কেন এই ব্যাপারে কথা বলবেন বা ওনার থেকেই বা কেন শুনবো, যদিও ওনার পরিবারে যেদিকে তাকাবেন সেদিকেই প্রচুর ডাক্তার, মানে পেশাগত চিকিৎসক, কিন্তু উনি চিকিৎসা বা চিকিৎসাশাস্ত্রের সঙ্গে দূরদূরতক সম্পন্ন নেই, কিন্তু ওনার নিজের এই ধরনের সমস্যা দেখা দিয়েছিল, যার জন্যে তারপর থেকে উনি নিজেই পড়াশোনা রিসার্চ করে এখন ওনার বলতে পারেন শখ, কিন্তু সেই শখটাই অনেক সময় পেশার তাগিদকেও ছাড়িয়ে যাচ্ছে। উনি বিভিন্ন মানুষ, বিভিন্ন বয়স, তাদেরকে এনলাইটেন করতে চাইছেন যে কীভাবেই খুব ছোট ছোট কিছু উপায় মেনেই আপনার যেটাকে বেলি ফ্যাট বলে সেটা কমাতে পারবেন, বা অতিরিক্ত মেদ জমা শরীরে সেইটা আটকাতে পারবেন, সুগার ডায়াবেটিসের সমস্যা তাকে একটু হলেও বা বেশি হলেও কমাতে পারবেন। উনি কিন্তু বারবারই বলেন আমি ডাক্তার নই, আমার রিসার্চ যেগুলো গবেষণা করছি এবং এখনও নিরন্তর পড়াশোনা করে চলেছি সেইগুলো দিয়ে এবং আমার ব্যক্তিগত অভিজ্ঞতা দিয়ে আমি লোককে জানিয়ে যেতে চাই। একেবারে অন্য কাজের পরিধি থেকে আসা পীযূষ রঞ্জন, যিনি চিফ টেকনোলজি অফিসার কভারস্ট্যাক ইনস্যুরটেক কোম্পানি, ওনার সঙ্গে দেখা এবং উনি শোনাচ্ছেন। আমরা যেরকম জানলাম, আমরা চাইছি আপনারাও জানুন এই ছোটোখাটো উপায়গুলো, যদি তার থেকে কোনো না কোনোভাবে একটু উপকৃত হতে পারেন। আসুন আমরা জেনে নিই পীযূষ রঞ্জনের কথায়। Yeah, so I come from a doctor's family and doctors never generally do not talk about these kind of things like nutrition and health. At least from my parents and all also, I have not heard about, like, they all say eat well, do eat, but what is well is not very well understood. Dietitians also, if you go, they will say eat frequent small meals and all of that. It doesn't really help. What I understood over time in researching is that, you know, there is food and there is food, there is a traditional understanding of the food and nutrition, and there is what molecular level of how it works, slightly different. So whenever you think about healthy food, you think about less fat, less oil. But when I started doing research, I understood that actually that is not really correct. Low fat might not mean health. The reason is very simple. If you replace fat, you replace it with something else, and that something else has to be healthy also. If it is not, that generally people replace it with refined carbohydrate or sugar, and that works very very differently than what we think. Fat actually doesn't get converted into body fat. It's carbohydrate which gets converted into body fat. Protein gets converted into body fat, and fat is anyways fat, so it can also probably be converted into body fat. But the problem is that most of what we eat is 90% carbohydrate, 10% fat and protein, and that is very, very harmful, because you reduce fat level, reduce fat protein level, what happens is also that your satiety goes low. Satiety means how much full you feel. So you guys are non-vegetarian, right? So if you eat
non-veg. He is actually vegetarian for on 3 days. You will feel this quite a lot. So the day you will eat non-veg, you will eat say during the lunch and till night you will say ki yaar pet bhara hua. It's like So protein has a higher satiety index, and there is a lot of research around whatever I have read. So there is protein is more satiety. You feel full for longer. That means for same calories that you will get, you will continue for 10 hours. And with carbohydrate, you will in 4 hours you will feel hungry again because it will get converted into metabolic activity more. The body is one of the most fascinating machines, also, right? It's very, very complex to understand. Most of these things are not single thread. There is a lot of things that go into this, right? So, for instance, let me tell you about carbohydrate, right? Why I got interested in refined carbohydrate specifically. Because we feel all of this is, refined carbohydrate is healthy or hygienic at least. Chips ka packet kholo, khalo, thoda khaoge to koi dikkat nahi hai, biscuit khaoge. But होता क्या है कि बहुत सारी चीज़ें जो है वो हम आज के डेट में नहीं समझते हैं. जो हमारे माँ बाप जैसे या हमारे दादा परदादा लोग जैसे खाते थे और जो जैसे हम खाते हैं वो दोनों में बहुत डिफरेंस है. आप एक बार सोचो 200 साल पहले चले जाओ, राइट? एंड यू गाइस हैव वुड हैव सीन, आई हैव सीन लिटिल बिट ऑफ दैट लाइफ, बट यू वुड हैव सीन सम पार्ट ऑफ दैट. गैस नहीं आपके पास, बिजली नहीं आपके पास, मिक्सर ग्राइंडर नहीं आपके पास. सवेरे उठोगे तो क्या खाओगे? हमको सिखा दिया गया कि ब्रेकफास्ट इज द बेस्ट मील ऑफ द डे. इट इज नॉट. जब वो लोग जागते थे ना, जो गुफाओं में रहते थे या जो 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 200 साल पहले भी लोग रहते थे, तो वो उनके पास गैस नहीं थी कि ऑन के अटैक और चालू हो गया और कर दिया. सवेरे एक दूध वाला आके डिलीवर कर रहा, दूध डिलीवर नहीं होता था, दूध तो निकालते थे. तो सवेरे एक्चुअली वो लोग 4-5 घंटा काम करते थे फिर खाना खाते थे, राइट? वो लोग 6-5 बजे जग जाते थे, 4 बजे जग जाते थे और वो 9-10-11 बजे तक खाना खाते थे. तो इंटरमीडिएट फास्टिंग तो ऑटोमेटिकली हो गया ना सर, क्योंकि रात में 7 बजे खाया और सवेरे 11 बज गए, इंटरमीडिएट फास्टिंग तो हो गया. आज के डेट में हम लोग इंटरमीडिएट फास्टिंग ये वो जो बोल रहे हैं, बट फास्टिंग हमारे कल्चर में एकादशी में थर्सडे को पूर्णिमा को अमावस्या को सूर्य ग्रहण को हम लोग फास्टिंग तो करते हैं. और आप देखो खाली हिंदुइज्म में नहीं, मुस्लिम्स में, क्रिश्चियंस में लेंट होता है, जैन में वो 40 दिन का वो होता है, मुस्लिम्स में 40 दिन का रोजा होता है, क्रिश्चियंस में लेंट हो गया, जैन में भी हो गया. आई थिंक एवरी रिलीजन हैज इट, राइट? द फास्टिंग कल्चर. फास्टिंग देन आई स्टार्टेड रियलाइजिंग कि फास्टिंग इज नॉट बेवकूफी थी, किसी ने बोल दिया उल्टा लिखा हुआ है पुराने हमारे उसमें, तो वो नेसेसरली अनसाइंटिफिक है. वो एक्चुअली नहीं है. 2016 में एक जापानीज बंदे को नोबेल प्राइज मिला टू डिस्कवर ऑटोफेजी. ऑटोफेजी क्या बोलता है कि जब आप नहीं खाना खाते हो 16 घंटे 18 घंटे तक, तो बॉडी ना ऑटोमेटिकली एक दूसरे मैकेनिज्म में चला जाता है और उसको बोलते हैं ऑटोफेजी. ऑटोफेजी का मतलब होता है खुद को खाना, ठीक है? मतलब 6 बजे शाम को खाया और अगले दिन 2 बजे तक अगर आप नहीं खाते हो तो आप ऑटोफेजी में जाओगे. ऑटोफेजी का मतलब ये होता है कि बॉडी अपने डेब्रीज को खाता है. आपके सेल्स हमेशा मर रहे हैं, आपके टिश्यूज मर रहे हैं, बॉडी कैंसर को किल कर रहा है. हमारे बॉडी में 100 कैंसर होते हैं साल भर में, बॉडी खुद को किल कर देती है. इन इन सारे का जो डेब्रीज बचा होता है, बॉडी बोलता है खाना नहीं है तो इसको यूज कर, यूटिलाइज कर. इट्स अ सेल्फ क्लींजिंग मैकेनिज्म. एंड दैट इज व्हाई हमारे कल्चर में हमेशा फीस्टिंग और फास्टिंग है. फीस्ट किया और फिर फास्ट किया, क्योंकि फीस्ट कर लिया, फीस्ट जरूरी है बट फास्टिंग भी उतना जरूरी है. और वो हम आज के डेट में जब नोबेल प्राइज मिल गया उसको तब हम लोग रियलाइज करेंगे ऑटोफेजी है. बट हमारे सारे कल्चर्स में, पुरानी कल्चर में ये ऑलरेडी बिल्ट इन था हमारे वे ऑफ लिविंग में, विच इज गेटिंग लॉस्ट. लोगों को लगता है कि फास्ट करके तो ओवर टाइम आई रियलाइज कि द प्रोसेस्ड कार्बोहाइड्रेट्स, दिस ऑलवेज ईटिंग एट राइट, मतलब सब लोग बोलते हैं हेल्दी हैबिट मीन्स कि टाइम पे खाना. इट्स लाइक टाइम पे खाना कुछ नहीं होता. इसलिए यू आर नॉट बिल्ट फॉर दैट कि टाइम पे खाना होता. आप खाना
जनरली बच्चा कब खाना खाता है, टाइम पे नहीं खाना खाता है, जब उसको भूख लगती है रोता है तो माँ खाना खिलाती है, राइट। तो टाइम पे खाना मे बी अ कन्वीनियंस फैक्टर बट इट्स नॉट रियली माइट और माइट नॉट बी अ रियली हेल्दी थिंग। सिमिलरली लाइक यू नो हम लोग ये सोचते हैं कि मैंने ये फ्रूट जूस पीना शुरू किया तो मैंने ये रियलाइज किया मेरा वेट और बढ़ गया, तो मैंने ये रियलाइज किया कि फ्रूट जूस जो है वो इनहेरेंटली अनहेल्दी है, चाहे वो पैकेट वाला हो या ताला हो कुछ फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि इसका एक मेंटल मॉडल बहुत सिंपल फिर मैंने डेवलप किया, वो ये मेंटल मॉडल ये बोलता है कि कोई भी काम जो आप कर रहे हो और जो आप आउटसोर्स कर रहे हो, जो आउटसोर्स करोगे जैसे नौकर पर रखे उससे काम करवा लेंगे तो वो काम तो हो जाएगा बट आपने मेहनत नहीं करी, राइट। वैसे ही जो काम मिक्सर ग्राइंडर ने कर लिया वो आपके पेट में नहीं गया तो आपको एनर्जी जो खर्चा करनी थी उस चीज को पचाने के लिए वो नहीं हुई। तो आप जैसे मान लीजिए कि आपको मैं पूछूं 6 संतरे खा लीजिए सर, कैन यू ईट इट 6 संतरे एक सिटिंग में? नो वे। 6 संतरे एक सिटिंग यू कैन नॉट, बट मैं 6 संतरे का जूस बना करके आपको दे दूं आप फट से पी जाओगे, इतना बड़ा ग्लास होगा और फट से खत्म कर लोगे। और क्या हुआ, मिक्सर ने सारा अच्छा सामान जो था उसका फाइबर ये वो बीजा वीजा वो सब निकाल के फेंक दिया कि ये तो गंदगी है। गंदगी नहीं है, वैसे आप वो खा रहे थे और उसको पचाने में हमारे पेट को मेहनत लग रही थी, इसीलिए खाने के बाद नींद आती है क्योंकि आपका एनर्जी उधर खर्चा हो, राइट। और तो ये सारी चीज़ें हम धीरे धीरे करके हम लोगों को मुझे लगता है कि हमको समझना चाहिए कि जो काम मिक्सर ग्राइंडर को करा दिया वो अगर खुद करते थे तो एनर्जी उसमें कंज्यूम होती है, इसीलिए रॉ खाना या नेचुरल। तो जो ओवन इंडक्शन है उसमें भी सेम थिंग एट दिस व्हाट एवर मशीन्स और आर्टिफिशियल थिंग वी यूज एंड देन आप आटा देखो उस समय पुराने जमाने में आटा इतना नहीं अवेलेबल था, मतलब लोग अलग अलग टाइप की चीजें खाते थे, चावल भी था, चावल कम प्रोसेस होता, गेहूं ज्यादा प्रोसेस होता है। और दूसरा क्या हुआ कि पहले हम इससे निकालते थे उसके वो जो गोल चक्की पीसते और वो चक्की जो होता है वो एक ही बार पीसता है और वो मोटा कण पीसता है, और जब जब हम फिर आटे चक्की में पिसाने लगे तो आप याद करोगे कि उसमें हम छलनी से वो छान के देता था कि ये तो मोटा आटा है, बट एक्चुअली जब चक्की में पीसते थे ना तो सब साथ में मिला होता था, इसीलिए वो चोकर भी साथ में होता था, तो मोटी रोटी बनती थी, कड़ी होती थी और लोग खाते थे उसको। अब क्या हो गया कि जितनी सॉफ्ट रोटी चाहिए ना तो सॉफ्ट रोटी में क्या होता है तो ये लोग चीनी मिलाते हैं, ये लोग और 7 बार पीसते हैं उसी कण को, तो कण जो होता है वो छोटा रहता है और छोटा होता है, वो जितना छोटा होता है ना उतनी मुलायम आसान रोटी बनती है बट वो उतना जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। तो क्या होता है कि आप जैसे ही खाओगे अंदर जाएगा और फट से करके डाइजेस्ट हो जाएगा, और क्योंकि आप सोचो अगर कोई कण इतना बड़ा है और कोई कण एकदम इतना छोटा है, इन दोनों के डाइजेशन में ये ज़्यादा जल्दी डाइजेस्ट होगा या ये वाला जल्दी डाइजेस्ट होगा, ये वाला जल्दी डाइजेस्ट होगा, बिकॉज यही कण लेकिन ये कण एक है और इसमें ये 1000 है और ये फट से डाइजेस्ट रहेंगे, सरफेस एरिया हाइयर है, राइट। तो इसके कारण ब्लड शुगर ऊपर जाएगा आपका तेजी से, और ब्लड शुगर ऊपर जाके नीचे गिरेगा वो, क्योंकि बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है ब्लड शुगर नीचे करेगा, बट आपको धीरे धीरे करके होने ये लगता है कि हम बॉडी को अब्यूज करते हैं, हम ज़्यादा शुगर खाते हैं। जैसे कार्बोहाइड्रेट है ना, ये लॉन्ग फॉर्म ऑफ शुगर समझ लीजिए आप इसको, कि शुगर है उसी के 2-3-4 मॉलिक्यूल ऐसे जोड़ दो तो वो कार्बोहाइड्रेट हो गया, इट्स अ लॉन्ग फॉर्म शुगर। स्टार्च वैसे ही होता है, पहले हम लोग क्या करते थे माड़ पसा के चावल बनाते थे, माड़ क्या है, स्टार्च क्या है, कार्बोहाइड्रेट, हमने ज्यादा पानी डाल के माड़ पसा दिया, उसमें टाइम ज्यादा लगता है, मेहनत ज्यादा लगती है, लेकिन आजकल हम वो नहीं करते, आजकल हम सब उसी में डाल देते हैं, तो आपका जो स्टार्च है वो उसी में रहेगा, आपने खा लिया, अब वो स्टार्च आपको चीनी है, चीनी ऊपर से, अब चीनी में भी 2 मॉलिक्यूल होते हैं, एक फ्रुक्टोज होता है और एक ग्लूकोज होता है। जब आप ब्लड शुगर नापते हो वो प्रिक करके तो आप ग्लूकोज नापते हो, फ्रुक्टोज नहीं नापते, फ्रुक्टोज ग्लूकोज दोनों अलग अलग तरह से काम करते हैं, ग्लूकोज पूरी बॉडी में मेटाबोलाइज होता है हर कण में। अब इसमें ना 2-3 चीज़ें मैं फिर धीरे धीरे करके समझिए, ये ना ये रैबिट होल है, इसमें बहुत कुछ अंदर जाने का। तो अब ये समझ गया कि प्रोसेस्ड फूड खराब है, शुगर से वो होता है, बट क्यों खराब है, कोई रीज़न होना चाहिए। तो इसमें क्या है कि जो शुगर है जब आप खाते हो तो उसमें 2 मॉलिक्यूल आए, एक फ्रुक्टोज है, एक ग्लूकोज है, जो फ्रूट जूस पिए तो प्राइमरली फ्रुक्टोज है, फ्रूट शुगर फ्रुक्टोज, दैट्स ऑल हाउ द नेम केम। इसमें कुछ चीज़ें और हमने रियलाइज मैंने रियलाइज करी कि हमारे एंशियंट विजडम में ये ऑलरेडी था, लोग ऐसा मानते या ऐसे ऐसा र्यूमर आई बोल से कि बुद्धा को डायबिटीज था, और मधुमेह हमारा वर्ड है,
हमने पहले डिस्कवर किया था मधुमेह, मधु का मतलब होता है हनी और मेह का मतलब होता है पेशाब। किसी ने पेशाब चाट के देखा और बोला कि मीठा है, क्योंकि जब एक बार आपका ग्लूकोज बॉडी में बहुत ऊपर चला जाता है तो किडनी है उसको फिल्टर करके बाहर निकालती है, तो आपका पेशाब जो होता है उसमें ग्लूकोज बढ़ जाता है, एंड दैट इज अ डिफेंस मैकेनिज्म ऑफ द बॉडी कि यार किसी तरह से शुगर नीचे रखो। तो मैं ये कि शुगर से क्या प्रॉब्लम होता है, डायबिटीज़ कोई बीमारी है क्या? मेरे को ये धारणा, मेरी पर्सनल ये धारणा है कि डायबिटीज़ बीमारी नहीं है, डायबिटीज़ इज अ सिम्टम ऑफ वॉट यू आर ईटिंग, हाउ योर बॉडी इज बिहेविंग टू वॉट यू आर ईटिंग। एंड वाई दैट हैपेंस इज देयर इज समथिंग कॉल्ड इंसुलिन रेजिस्टेंस। तो इंसुलिन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे बॉडी में, इंसुलिन पैनक्रिया से निकलता है। जब दिमाग को ये पता चलता है कि ग्लूकोज लेवल हायर, लाइक ए सेड कि ये फ्रुक्टोज और ग्लूकोज की कहानियाँ से अलग अलग हो जाती है, चीनी दो भाग में बढ़ गया, एक फ्रुक्टोज और ग्लूकोज। फ्रुक्टोज का कहानी मैं बाद में बताता हूँ, ग्लूकोज का कहानी ऐसा है कि ग्लूकोज का मॉलिक्यूल जो होता है वो पेट में से अब्जॉर्ब होता है, छोटी आंत में से और बड़ी आंत में से अब्जॉर्ब होता है और पूरे ब्लड में चला जाता है, सब जगह घूमता है। उसके बाद पैनक्रियास इंसुलिन को निकालता है। इंसुलिन है क्या, क्यों होता है इंसुलिन, ठीक है, इंसुलिन क्यों आता है? तो ये समझ में आया कि ग्लूकोज जो है वो पूरे ब्लड में हर जगह घूमता रहता है, ठीक है, लेकिन इंसुलिन इज नीडेड टू ओपन द लॉक ऑफ द सेल, ठीक है। तो इसको समझिए, एक सेल है उसमें एक चाबी लगी है, वो चाबी जब खोलेगी तभी ग्लूकोज उसके अंदर एंटर कर सकता है, उसके बिना वो एंटर नहीं कर सकता। उससे वो चारों तरफ सेल के चारों तरफ घूमता रहेगा रक्त में ब्लड में, बट वो अंदर नहीं घुस सकता, कांट एंटर। When blood sugar goes higher, or you are frightened, or you are running, you are doing exertion, then pancreas will get activated and push out insulin in the blood. That same insulin will go to the cells, each part of your body, and switch it on. Which insulin chabi hai? Insulin chabi kholega, tabhi uske andar glucose jaega. Unlimited glucose cell ke andar nahi ja sakta. Right? Most of the cell ke andar nahi ja sakta. Ye ek important distinction. इसीलिए जब आप वॉक करना शुरू करोगे तो अपने आप से इंसुलिन सीक्रेट होगा, अपने आप से ग्लूकोज भी सीक्रेट होगा, और आपने खाया उन्हें खाया उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, ग्लूकोज अपने आप से निकलना शुरू होगा। कहाँ से निकलेगा, ये सारी कहानी लीवर से चर्चा होती है। लीवर जो है वो ग्लूकोज बनाना शुरू करता है, वो फैट को ग्लूकोज बनाना शुरू करता है, प्रोटीन को ग्लूकोज बनाना शुरू करता है, उसके पास खुद का भी ग्लूकोज का भंडार है, ग्लाइकोजन स्टोर्स, उसमें से भी वो ग्लूकोज निकालना शुरू करता है और निकाल के ब्लड में डाल देता है। इसका एक बहुत बढ़िया उदाहरण मेरे को ये मिला कि एग्जांपल है कि अगर उसेन बोल्ट जब 100 मीटर रेस दौड़ा था तो उसके बॉडी में जितना ग्लूकोज था वो सिर्फ उसको 20 मीटर तक लेके जा सकता, वो इतना एनर्जी पंप कर रहा था, ग्लूकोज नहीं जनरेट कर रहा तो वहीं गिर के मर जाता 20 मीटर के बाद, क्योंकि उसके पास इतने ग्लूकोज था नहीं। तो हम लोग ये सोचते हैं खाना नहीं खाएंगे तो मर जाएंगे, कुछ खुशी हो रहा है, भगत सिंह ने 29 दिन का फास्ट रखा था वो नहीं मरे, राइट। कितने लोग 7-7, 8-8 दिन का फास्ट रखते हैं उनको कुछ नहीं होता, क्यों, क्योंकि आपका जो लिवर है वो मेन कहानी है जहाँ से सब कुछ शुरू होता है। जब पुराने दिनों में जो योगी होते थे वो भी तो कई दिनों एक साथ बहुत आराम से फास्ट करते और उससे कुछ नहीं होता, क्यों, क्योंकि जो ये पेट के अराउंड घेरा बनता है ना ये एक्चुअली लिवर फैट है, इसको विसरल फैट बोलते हैं इंग्लिश में, बट ये एक्चुअली लिवर का फैट है। ये लीवर का फैट इसीलिए है क्योंकि ये ग्लूकोज को लेके लीवर जो है उसको फैट में कन्वर्ट करके अपने आसपास में स्टोर करके रखता है, ठीक है, और उसके पास एक छोटा स्टोर है जिसमें ग्लूकोज है, बट अगर वो स्टोर खाली हो जाएगा तो ये फैट को पिघला देगा और ये फैट को पिघला के वो ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देगा। ये बॉडी बहुत ही नायाब चीज़ है, वो इसमें सारे तरह के कंट्रोल मैकेनिज्म बिल्ट है। आप जब सो के उठते हो उसके पहले से दिमाग को पता चल जाता है कि ये उठने वाला है और आपका ग्लूकोज लेवल ऑलरेडी हुक कर देता है। जब आप सोए रहते हो तो हो सकता है कि ग्लूकोज लेवल 70 हो, आप उठोगे उसको डॉन इफेक्ट बोलते हैं, आपका ग्लूकोज ऑलरेडी 100 पे पहुंच गया, क्योंकि आप उठे हो तो आपको भागने के लिए ग्लूकोज चाहिए, तो लीवर ये सारा तैयार करके रखता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें समझने की कि लीवर इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एंड ये टोन का घेरा है ये लीवर ही जनरेट करता है, ये फैट नहीं है सर, ये ग्लूकोज कन्वर्टेड इनटू फैट जो विच इज डन बाय लीवर फॉर लीवर। और दिमाग को ऐसा लगता है कि बेचारा खाना ज़्यादा खा रहा है, हो सकता है शीत ऋतु आने वाली है, ठंड कोल्ड आने वाला है और
और बहुत खाना नहीं मिलेगा इसलिए ज्यादा खा रहा है, तो वो बेचारा फैट जमा करके रखता है, बट वो फास्टिंग स्टेज कभी आता ही नहीं है जिसके लिए वो फैट जमा किया, तो घेरा बढ़ता जाता है। अब इन सब चीजों से होता क्या, जो मैंने इंसुलिन वाले थ्योरी पे वापस आता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस इसको बोलते हैं। अब ये क्यों होता है ये किसी को नहीं पता, ठीक है, अभी तक फाइनली प्रूवन नहीं है क्यों होता है, देर आर वेरियस थ्योरीज बट इट हैज नॉट बीन प्रूवन कि क्यों होता है। बट इंसुलिन रेजिस्टेंस में होता क्या कि पहले आप एक सीसी इंसुलिन में मान लो कि कोई भी नंबर ले लो 100 ग्राम शुगर पचा लेते, अब 5 सीसी इंसुलिन लगेगी 100 ग्राम शुगर पचाने के लिए, ठीक है। अब वही शुगर जो आप खाए, वही कार्बोहाइड्रेट जो खाए, वही प्रोटीन जो खाए, उसके कारण जो ऊपर गया उसके कारण इंसुलिन लेवल पहले एक यहाँ तक जाती थी, अब यहाँ तक जाने लगे, तब जाके ग्लूकोज नीचे आया। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज निकलेगी, चाबी जाएगी, सेल में लगेगी, खोलेगा, अंदर जाएगी और ग्लूकोज का इस्तेमाल होगा। ग्लूकोज अंदर जाके एक्चुअली एटीपी में बदल जाए, एनर्जी में बदल जाए, एनर्जी मॉलिक्यूल, और वो स्टोर हो जाए और फिर सेल उसको यूज कर सकता है। द रीजन फॉर दिस कंट्रोल मैकेनिज्म इज कि सेल्स कांट कीप अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ एटीपी, दे हैव अ लिमिटेड एटीपी स्टोर दैट दे कैन कीप। तो अगर आप खा के सो जाओगे तो ग्लूकोज लेवल ऊपर ही रहेगा, नीचे नहीं जाएगा, क्योंकि दिमाग इंसुलिन पंप ही नहीं करेगा उतना, क्योंकि एनर्जी आप खर्चा नहीं कर रहे हो, एनर्जी रेट आप ऑलरेडी नीचे लग गए, सांस भी धीरे ले रहे हो, हार्ट रेट भी नीचे हो गया और मसल्स काम नहीं कर रहे। एटीपी का मेन काम मसल्स को चलाने के लिए होता है, आपको चलने के लिए होता है, इसीलिए चाणक्य ने लिखा है अपने इसमें कि खाना खाने के बाद 200 गज चलना चाहिए। और ये इसीलिए लिखा है क्योंकि जब हम खाना खाने के बाद आपका ग्लूकोज लेवल बढ़ता है, आप जब चलोगे तो ग्लूकोज लेवल अपने आप से नीचे हो जाएगा, क्योंकि आपने वो ग्लूकोज लेवल जो ऊपर चला उसको आपने यूज कर लिया। ये छोटे छोटे वो है, दिस हैज बीन रिसर्च्ड एज मेनी इंस्टीट्यूट MIT इंक्लूडेड, वेयर दे हैव प्रूवन कि पोस्ट पार्टिनियल वॉकिंग इज वेरी बेनिफिशियल फॉर लोडिंग ऑफ ग्लूकोज। हम क्या करते हैं, खाना खा के सो जाते हैं, खाना खा के बैठ जाते हैं, जबकि खाना खा के आप खुद लाइट वॉकिंग करते हैं, राइट। तो अंग्रेजी में बोलते हैं आफ्टर द लंच रेस्ट वाइल, आफ्टर द डिनर वॉक ए वाइल, मतलब वही ना। अब उसमें भी है कि अब जैसे एप्पल है या ब्रेकफास्ट इज द बेस्ट मील, कीप ईट एन एप्पल एंड कीप डॉक्टर अवे, तो कोई साइंटिफिक वो बैकग्राउंड नहीं है। एप्पल हमारे पास हमेशा से नहीं था, हम लोग अब एप्पल खाने लगे। तो बट द कमिंग बैक टू द टॉपिक, द इंसुलिन रेजिस्टेंस होने के कारण आपका इंसुलिन हमेशा हाई है, आपका इंसुलिन उतना पंप करने में भी टाइम लगता है, आपका ग्लूकोज लंबे समय तक, पहले जो ग्लूकोज ऐसे जाके ऐसे आ जाता था, अब वो ऐसे जाके और ऐसे आता है। दिस इज द प्रॉब्लम नाउ, बट व्हाई दिस इज द प्रॉब्लम, व्हाई इज हायर ग्लूकोज, क्योंकि चाबी तो है, लेकिन ये चाबी जो है ये सब जगह नहीं है, ठीक है। ये चाबी कुछ कुछ जगह पे भगवान ने जानबूझ के एब्सेंट कर दिया, बनाने वाले भगवान छोड़ो, अब बनाने वाले ने एब्सेंट कर दिया। द रीजन इज जैसे हार्ट है, उसको हमेशा एनर्जी चाहिए, आपका दिमाग है वो हमेशा चलता रहता है, उसका कुछ पार्ट एटलीस्ट हमेशा चलता रहता है, ठीक है। किडनी है, किडनी के जो नेफ्रॉन्स है वो हमेशा एक्टिव रहते हैं, बिकॉज उनका काम ही है ग्लूकोज को फिल्टर आउट करना अगर जरूरत पड़े तो, दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन दिस थिंग। देर आर अदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एंड ऑल ऑफ दोज आर ऑल्सो डोंट हैव दिस बैरियर। आईज, रेटिनास, बैक एंड फ्रंट लेंसेज, दे आर ऑल्सो डोंट हैव दिस फॉर सम रीजन, आई डोंट नो द रीजन, आई हैव नॉट रिसर्च की ये रीजन क्यों है, बट ये रीजन है ना। इससे क्या होता है, आप सोचो मॉडर्न बीमारियाँ, हार्ट डिजीजेस, किडनी डिजीज, लिवर में ये नहीं होता क्योंकि लिवर का तो काम ही है ग्लूकोज को करना, तो NAFLD जो फैटी लिवर जिसको बोलते हैं, या लिवर सिरोसिस भी हो जाता है, और यू नो डिमेंशिया, अल्जाइमर्स, यू नो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के जो डिजीजेज हो रहे हैं, किडनी फेलियर जो हो रहे हैं, ये सारे आर लिंक टू दिस। इनफैक्ट देर इज प्रूफ दैट दिस इज लिंक टू मेनी टाइप्स ऑफ कैंसर, विच इज वेरी सरप्राइजिंग बिकॉज नोबडी टॉक्स अबाउट इट, एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज यू नो आपने कभी सुना होगा पेट स्कैन होता है कैंसर में, PET स्कैन होता है, सिटी पेट स्कैन, पेट सिटी स्कैन कैसे काम करता है आप जानिए। कैंसर सेल जो होते हैं वो बहुत यूनिक होते हैं, उनमें इफेक्ट होता है, इसको बोलते हैं वारबर्ग इफेक्ट। वारबर्ग इफेक्ट क्या बोलता है कि वो 10 टाइम्स एक्स्ट्रा शुगर यूज करता है एक कैंसर सेल, वो यूनिक होता है क्योंकि वो बढ़ता ही जाता है। कैंसर का मतलब वो सेल अनलिमिटेड कंटिन्यूअसली ग्रो करता जाता है, एडवाइस डिवाइड करता जाता है और बड़ा फोड़ा बन जाता है। ये जो
इफेक्ट है, इसको एक नाजी जर्मन साइंटिस्ट ने ढूंढा था, उसको वारबर्ग इफेक्ट बोलते हैं। इसको पेट स्कैन यूज करते हैं, आप जब वहां जाओगे तो आपको रात भर शुगर खाना नहीं खाने बोलेंगे, सवेरे जाइएगा उसमें आपको एक रेडियो मार्क ग्लूकोज खिलाएंगे, वो रेडियो मार्क ग्लूकोज जब आप पी लोगे उसके बाद आपका एक्सरे स्कैन करेंगे, सीटी स्कैन, जहां जहां शुगर ज्यादा यूज हो रहा होगा वहां कैंसर। उसमें से दो चीजें, एक हार्ट, हार्ट में कैंसर नहीं होता, और दिमाग का कुछ पार्ट वहां पे हमेशा लाइटर रहेगा, बाकी कहीं अगर लाइट हुआ इसका मतलब शुगर वहां एक्स्ट्रा यूज हो रहा है। नाउ आई एम नॉट सेइंग कि शुगर और कैंसर का ऐसा डायरेक्ट रिलेशनशिप है, बट देर इज दिस इज वन ऑफ द इफेक्ट्स ऑफ ग्लूकोज लाइक। एंड ऑल्सो देर आर नाउ स्टडीज इंक्रीजिंग, स्टिल नॉट कंक्लूसिव बट इंक्रीजिंग दी स्टडीज की एक्चुअली कैंसर कैन बी सबड्यूड, इफ नॉट रिग्रेस्ड और रिवर्स, बट कैन बी सबड्यूड बाई ईटिंग लेस शुगर। बट हम तो कुछ नहीं बोलते अपने कैंसर पेशेंट्स को, मैंने नहीं सुना हमारे घर में इतने लोगों का डेथ हुआ कैंसर से, बट किसी ने नहीं सुना कि उनको खाना कम करो या उनको फैट पे डालो या उनको कीटो पे डालो, आई डोंट नो। करना चाहिए यार, जान पे बनाई है तो आप थोड़ा तो न्यूट्रिशन पे ध्यान दे सकते हो, बट हम आई हैव नॉट हर्ड फ्रॉम एनी वन कि कैंसर पेशेंट को हुआ, बट स्टडीज आर देयर, दे आर टॉक अबाउट कि कैसे ग्लूकोज कम करने से यू नो कैंसर को स्लो डाउन किया जा सकता है एटलीस्ट। एंड मेनी टाइप्स ऑफ कैंसर, नॉट ऑल कैंसर्स आर, क्योंकि कुछ तो सिगरेट पीने से होते हैं, कुछ यू नो पोल्यूशन के कारण होते हैं या कुछ और रीजन के कारण होते हैं, बट कुछ वायरसेस के कारण होते हैं, बट देर आर सर्टेन कैंसर विच आर डेफिनेटली फुल्ड बाई हायर ग्लूकोज एंड हायर इंसुलिन इन द बॉडी। नाउ ऑल ऑफ दिस ब्रिंग्स अस टू कि, और फ्रुक्टोज का एक अलग वो है, फ्रुक्टोज का ये है कि फ्रुक्टोज 80% होता है वो आपके लिवर में ही होता है, लिवर में वो जब माइटोबोलाइज होता है तो वो दो चीजें बनाता है, फैट ट्राइग्लिसराइड, जो ये डॉक्टर बोलते हैं ट्राइग्लिसराइड हाई है तो आप क्या करोगे, रेड मीट, यूरिक एसिड हाई है तो आप रेड मीट खाना बंद करोगे, एक्चुअली नहीं, यूरिक एसिड ट्राइग्लिसराइड, एटलीस्ट जितना मैंने पढ़ा, मैं गलत हो सकता हूँ, जितना मैंने पढ़ा है, ये सारा शुगर और ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का ही बाई प्रोडक्ट है। अगर आप इंस्टेड ऑफ शटिंग डाउन रेड मीट, यू शुड रिड्यूस योर ग्लूकोज इनटेक एंड फ्रुक्टोज इनटेक एंड इट विल रिड्यूस योर ट्राइग्लिसराइड एंड यू नो यूरिक एसिड, एंड इट इज कोलेस्ट्रॉल, और अगेन हार्ट डिजीज, आजकल हार्ट अटैक इतने हो रहे हैं, हार्ट अटैक भी लोग कहते हैं कि जो एटलीस्ट लेमन टर्म्स में समझाने के लिए जो हार्ट सर्जन बोलते हैं, उनका ये कहना है कि दो रीजन के कारण होता है, आपके ब्लड में कोलेस्ट्रॉल हाई है, ठीक है, उसको कोई डिनाई नहीं कर रहा, बट द प्रॉब्लम इज कि कोलेस्ट्रॉल चिपकता क्यों आपके इसके अंदर, क्योंकि आपकी जो धमनियाँ है ना, वो जो आपके आर्टरीज हैं, दे बिकम इनफ्लेक्सिबल एंड दे बिकम इनफ्लेक्सिबल बिकॉज ऑफ इंजरी ऑफ शुगर ऑफ ग्लूकोज स्क्रेपिंग इट, उस पर जाके चिपकता है और फिर बढ़ता है, क्योंकि हमको लोग ये बोलते हैं कि कोलेस्ट्रॉल कम कर लो तो हार्ट डिजीज नहीं होगा, बट एक्चुअली इट माइट और माइट नॉट बी सफिशियंट, वट वुड मेक मोर सेंस इज टू रिड्यूस योर ग्लूकोज लेवल। कई देशों में तो जो इसका मेडिसिन है वो भी बंद कर दिया कोलेस्ट्रॉल का, क्योंकि वो मानता नहीं है, स्टैटिन्स का कोई फायदा नहीं है, बहुत लोग बोलते हैं ऐसा, बट वही है ना, अब जो एक डॉक्टर है, बहुत फेमस डॉक्टर है, प्रदीप जमनादास, वो हार्ट सर्जन है फ्लोरिडा हॉस्पिटल में, वो ये बोलते हैं कि उनके बहुत सारे लेक्चर आप देख सकते हो यूट्यूब पे, वो ये कहते हैं कि आपका जो ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं है कि लोगों को ये पता नहीं है, लोग ये बताना नहीं चाहते, इसके लिए कोई पैसा नहीं देगा, कौन पैसा देगा कम खाना खाने के लिए, कौन पैसा देगा कम दवा करने के लिए, राइट, क्योंकि आप अगर पेशेंट्स हेल्दी हो जाएंगे, जो दो तरह के डिजीज है, राइट, एक जो एक इन्फेक्शियस डिजीज है उसके लिए तो आपको एंटीबायोटिक है वो जो खाना ही पड़ेगा, बट जो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, जो आजकल के तेजी इतना तेजी से बढ़ रहे हैं, डायबिटीज, हार्ट डिजीज एक्सेट्रा, इनको कंट्रोल, ये लॉन्ग टर्म अब्यूज ऑफ बॉडी है, और इसको कंट्रोल करने का सिर्फ एक ही तरीका कि आप फूड हैबिट चेंज करिए, एक्सरसाइज हैबिट चेंज करिए, इट विल वैनिश और इट विल गेट कंट्रोल, बट इसमें तो खाना भी, बिग फूड का भी घाटा हुआ और बिग फार्मा का भी घाटा हुआ, तो उधर कोई तो किसी के लिए पैसा नहीं मिल रहा, डॉक्टर्स को भी पैसा नहीं मिलेगा, तो ये एक स्टोरी है, आई फील एंड दैट्स व्हाई पीपल डोंट वांट टू टॉक अबाउट ऑल्सो, पीपल हु ऑल्सो नो दे डोंट वांट टू टेल योर पेशेंट, बिकॉज पेशेंट्स वॉन्ट मेडिसिन, पेशेंट्स वॉन्ट क्विक फिक्स, कोई जाके बोलेगा कि
खाना कम खाओ, डॉक्टर तो बोलेगा खाना कम खाओ, तो बोलेंगे कि क्या है, विटामिन विटामिन कुछ लिखा नहीं, खाली बोल रहे कम खाना खाने के लिए। डॉक्टर्स बोल रहे हैं, मैं ऐसा नहीं ब्रैकेट्स में नहीं कह रहा हूँ कि नहीं बोलते डॉक्टर, बहुत सारे नए डॉक्टर्स, बहुत सारे डॉक्टर्स आजकल बोलने लगे हैं इसके बारे में। देवी शेट्टी सर ने भी बहुत रिसेंटली इसके बारे में बोला। इससे होता क्या, नाउ लेट्स कम टू कि कम, अगर आप बैलेंस डाइट खाओ, मेरे हिसाब से बैलेंस डाइट ये है कि 40-50% आप कार्बोहाइड्रेट खाओ और नॉन प्रोसेस कार्बोहाइड्रेट खाओ। ऑल कार्बोहाइड्रेट इज नॉट मेड सेम, जैसे चावल है या सब्जी का कार्बोहाइड्रेट है, फल का कार्बोहाइड्रेट है, दैट इज नॉट द सेम एज प्रोसेस कार्बोहाइड्रेट। जब उसको प्रोसेस कर दिया, छोटे कण बना दिया, उसको पैकेज कर दिया और उसमें से सारा फाइबर निकाल दिया, तो वो उसको पचाने में कुछ कुछ टाइम लगेगा, तो फट से शुगर वो करेगा। और जो जो ऐसा कार्बोहाइड्रेट है जो ऐसे कॉम्प्लेक्स नेचर ब्यूटीफुली पैकेज करके हमको देता है, हम पूरा उसको खाते हैं, तो उसको पचाने में भी टाइम, बट 50% मेरे हिसाब से ये खाना चाहिए, 20-30% आपको प्रोटीन खाना चाहिए और 20% फैट खाएंगे, तो इट विल रिड्यूस योर ओवरऑल ग्लूकोज का जो स्पाइक, विच विल एटलीस्ट वन रिस्क फैक्टर विल गेट रिड्यूस फॉर वेरियस पीपल। एंड सबसे ईजी फैट टू लूज इज द बेली फैट। आप कभी ये चीज़ पे अमल करके देखो, थोड़ा अपना पोर्शंस, रोटी का पोर्शन, चावल का पोर्शन, शुगर का पोर्शन, चाय का पोर्शन, ये सब कम करके देखो और आप देखो कैसे सबसे पहले फैट जो लूज करोगे आप, वो बेली फैट होगा। बिकॉज लीवर को खाना कम मिलना शुरू होगा, आपका एनर्जी, आप चलना शुरू करोगे, वॉक करना शुरू करोगे, एक्सरसाइज यूज करोगे, सबसे पहले वो यही फैट को गलाएगा, वो बाकी और कहीं फैट को नहीं, क्योंकि उसी का फैट है, सबसे पहले वो यही स्टोर यूज करेगा, उसके बाद बॉडी में कहीं और फैट कम करेगा। इसीलिए हाथ पाव का जो फैट होता है इसको गलाने में सबसे ज्यादा मेहनत होती है, क्योंकि वो पचाना। इसके अलावा एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज मसल जो होता है वो और जो फैट होता है, दोनों का जो ग्लूकोज कंजम्पशन है दोनों अलग अलग होता है। जो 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 मसल है इसका इंसुलिन सेंसिटिविटी हायर होता है और फैट का इंसुलिन सेंसिटिविटी लोअर होता है। इसीलिए आप जब एक्सरसाइज करते हो, चलते हो या जिम में एक्सरसाइज करते हो या दौड़ते हो, तो जो जो मसल्स बनते हैं वो आपको खाना पचाने में हेल्प करते हैं, क्योंकि उनका इंसुलिन सेंसिटिविटी हायर है, वो ग्लूकोज को ज़्यादा आसानी से पचा सकते हैं, क्योंकि उनका यूसेज भी ज़्यादा। फैट जो होता है वो जनरली लेस यूजफुल होता है, वो बैठा रहता है, वो कॉन्ट्रैक्ट और ये नहीं होता, वो आपको चलने में हेल्प नहीं करता। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें मिक्सड हैं। और जो लोग बोलते हैं ना जैसे पुण्य का घड़ा, मुझे ऐसा लगता है कि हर रोज जो हम अपने बॉडी पे अब्यूज़ कर रहे हैं, पाप का घड़ा को हम भर रहे हैं, और जैसे जैसे करके हम एक्सरसाइज कर रहे हैं या हम कम खाना खा रहे हैं और कंट्रोल खाना खा रहे हैं, तो हम पुण्य कर रहे हैं। और आई डोंट नो, लाइक इट्स ऑल्सो वेरी हार्ड टू विजुअलाइज इट, राइट। ये ऐसा नहीं है कि आपने आज किया और कल को अच्छा हो गया और आप तुरंत देख पा रहे हो कि हाँ ब्लड ग्लूकोज लेवल धीरे धीरे ठीक हो। दिस इज लॉन्ग टर्म अब्यूज ऑफ बॉडी और लॉन्ग टर्म गुड फॉर द बॉडी दैट यू विल डू, विच इज वेरी हार्ड टू विजुअलाइज। इट्स ऑल्सो वेरी हार्ड टू, जैसे लो फैट चखना खाना शुरू किया तो पहले तो बहुत अच्छा फील किया, बट 6 महीने में वेट बढ़ गया, तब समझ में आया कि शायद चखने के कारण हुआ। इट्स ऑल्सो वेरी हार्ड टू प्रूव, बिकॉज हो सकता है कि उस समय आपका स्ट्रेस बढ़ गया, हो सकता है उस समय आपने कुछ और भी खाना शुरू किया हो जिसके कारण बढ़ा हो, तो दीज थिंग्स आर लॉन्ग टर्म, इट्स वेरी हार्ड टू प्रूफ कॉजालिटी कि इसके कारण आपका ये हुआ है वो है। एंड दिस इज फॉर द फार्मा, इट इज दिस इज द रीजन वाई इट इज वेरी इजी टू नेगेट ऑल्सो, दे ऑलवेज से कि नहीं इसके कारण नहीं हुआ, इसके कारण हुआ, इसलिए देर इज ऑलवेज for long term things it's very hard to do. So all of this I feel is something that is very easy to understand. मतलब एक सीटिंग में आप किसी को समझा सकते हैं। और हमारा हमारे खान पान में क्या गलत चीज़ है उसको हमको लगता है कि हमारा खान पान बहुत अच्छा है, बट अगर हमारा खान पान इतना अच्छा होता इतने डायबिटीज़ इतने हार्ट डिजीज इतने वो नहीं आना शुरू होता। हमको अब समझा दिया गया है कि घी बहुत फैट नहीं होता है और तेल जो होता है बहुत अच्छा होता है। ये जो तेल है ये कॉटन सीड ऑयल और सनफ्लावर ऑयल, पहले वो मेवे या तो फेंक देते थे या मवेशियों को खिला देते थे। अभी तो बोल रहे हैं घी अच्छा है, क्योंकि आयुर्वेदिक में तो घी बहुत अच्छा। मैं आपको एक इसका भी एग्जांपल देता हूँ। घी जो है वो चलो मान लो खराब हो, ये जो तेल जो है ये कैसे बनता है आप कभी रिसर्च करके देखा। घी होता है वो जाड़े में जम जाता है, राइट। और जो जैसे मूंगफली का तेल है तो वो उसमें महक होती है, राइट। वो जनरली लोग नहीं खाना चाहते, या कोकोनट ऑयल होता है वो नहीं खाना चाहते, रिफाइंड ऑयल तो
पूरी तलने के लिए बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि जब आप पेट्रोलियम को लेके भी डीप ब्लीच कर दोगे, एसिड डालोगे, फिर बेस डालोगे, उसका पीएच 7 पहुंचा दोगे, उसको डीकलराइज कर दोगे और उसमें स्टेबलाइजिंग एजेंट डाल दोगे ना, तब वो भी रिफाइंड ऑयल बन जाएगा। उसमें कोई वेजिटेबल नहीं है, उसका नाम वेजिटेबल रिफाइंड ऑयल कर दिया, बट वो वेजिटेबल है नहीं उसमें, वो सिर्फ रिफाइंड ऑयल है। कॉटन सीड से भी बन सकता है, वो पाम ऑलिव ऑयल से भी बन सकता है, वो कोकोनट ऑयल से भी बन सकता है, वो किसी चीज़ से बन सकता है, क्योंकि उसमें उसमें तेल नामक तेल का जो ओरिजिनल था वो कुछ नहीं रखा है नहीं। तो आप तो पेट्रोलियम से बना सकते हो, क्या दिक्कत है? पेट्रोलियम से बनाना शुरू कर दो, डीजल से बना दो, और उसको उसको ये लोग पहले एसिड डालते हैं, फिर ब्लीच डालते हैं, फिर बेस डालते हैं, फिर स्टेबलाइजिंग एजेंट डालते हैं, तो तेल इतना साफ, इतना सुंदर, बिना कोई काले वाले के, और वो स्टेबलाइज भी रहता है, तो वो जमता भी नहीं है, ऑर्डर भी नहीं है, वो तलने में भी आसान है, वो चिपकता भी नहीं है, तो इसलिए देखने में तो बहुत अच्छा लगता है। बट एक्चुअली उसमें कुछ प्लस पॉइंट नहीं है, कोई हो सकता है नेगेटिव पॉइंट, क्योंकि उसमें ओमेगा 6 होता है। ओमेगा 6 इज अ नोन यू नो इन्फ्लेमेशन एजेंट। ओमेगा 6 ज़्यादा खाने से इन्फ्लेमेशन होता है, ये लोगों को पता है, बट हमको ये चीज़ नहीं बताता। हमको बताता है कि ये वाला तेल, नाम नहीं लूंगा, बट ये वाला तेल खाओ तो ये हार्ट को हेल्प करेगा। मतलब हार्ट को उसके विज्ञापन एडवर्टाइज में भी हार्ट का ही पिक्चर रहता है, वो हार्ट का पिक्चर लगा रहता है, बट वी नो हाउ एडवर्टाइजिंग वर्क्स। आई फील देयर इज तेल, जितना मैंने पढ़ा, तेल हर टाइप का खाना चाहिए, और क्योंकि हर टाइप के लिए अलग अलग यूसेज होता है। घी बहुत ही अच्छा तेल है, कोकोनट बहुत अच्छा तेल है, यू नो मस्टर्ड बहुत अच्छा तेल है अगर उसमें मिलावट ना हो, और आपका बाकी है जितने भी एवोकाडो ऑयल, वॉलनट ऑयल, और क्या वो आजकल बहुत टाइप के ऑयल आ गए, ये सारे भी अच्छे हैं। रिफाइंड ऑयल के अपने यूज़ के साथ पूरी तलने में शायद वही एक हो सकता है, बट इट शुड नॉट बी ओवर यूज फॉर एवरीथिंग, विच वी हैव लॉस्ट कंट्रोल, वी हैव स्टार्टेड यूजिंग एवरीथिंग फॉर दैट, बट यू शुड सी हाउ रिफाइंड इट इज। फॉर इंस्टेंस अनदर रिफाइंड फूड दैट I really want you guys to cover is साबूदाना। आप कभी देखो कि साबूदाना कैसे बनता है, ठीक है? साबूदाना आपको क्या लगता है कि साबूदाना क्या होता है? It's comes from on grain and it has been boiled, processed and made into the it's actually starch. वो जो स्टार्च, बिकॉज वो टैपियोका के रूट से बनता है, तो टैपियोका के रूट को हाईली प्रोसेस्ड करके उसको बनाते हैं। साउथ इंडिया का ही प्रोडक्ट है, मैसूर का प्रोडक्ट है, उसको साबूदाना या और नॉर्थ कोस्ट में तो साबूदाना हो गया, और हमको लगता है कि बहुत एंशियंट फूड है और कोई बहुत साफ सुथरा है, कुछ नहीं है। उसका प्रोसेसिंग आप देख लोगे तो आप शायद उसको नहीं खाओगे। Stable food during the my brat wagera, but I very much doubt that, because even on Akadoshi is Sabudana is a marketed product. It started in 1940s and was started by a Mysuru businessman who actually publicized it and took it all over India. It is pure starch. There is nothing good about it. It is completely processed food. It's not as if it's natural.